हेलो फ्रेंड्स, साफ़ सफाई कितनी ज़रूरी है आप ये वीडियो में देख सकते हैं। यह जो स्पार्क दिखाई दे रहा है आपको, यह सिर्फ डस्ट जमा होने की वजह से हुई है। खास करके उस एरिया में जहाँ पे बहुत ज़्यादा डस्ट है। डस्ट पार्टिकल के गीला होने से लीकेज करंट स्ट्रक्चर में आ रहा है। इस तरह की सिचुएशंस में बिल्कुल सावधान रहें और समय मिलते ही अपने सब स्टेशन की सफाई करें।